हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका एक और नई वीडियो में। इस वीडियो में हम आपके लिए एक बेड लेकर आए हैं। बेड सागवान का रहने वाला है, टीक वुड। और इसकी पॉलिश देखिए, बहुत ही शानदार है। इसकी कार्विंग देखिए, बहुत ही बेहतरीन कार्विंग की गई है। और साइड लुक देखिए, साइड लुक में भी हमने इसमें जो है दिले, इसमें कार्विंग दी हुई है, गोल्डन मैचिंग हुई हुई है इसमें। और इसके पाँव में हमने जगह छोड़ी हुई है। इसमें आप मच्छरदानी का स्टैंड भी लगा सकते हैं। प्लस इसमें हमने हाइड्रोलिक इंक्लूड किया है। यासीन एंटरप्राइजेस के पास मिलेगा आपको। कमेंट में प्राइस जानिए, बहुत ही कम दामों में मिलेगा।